हाय दोस्तों, मैं आपका दोस्त अब्दुल कुरत। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये स्वराज 735 FE, जिसका मैंने आपको पिछले वीडियो में दिखाया था कि उसका ऑयल का लीकेजिंग हमने किस तरह से बंद किया। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर देखें, आपको बहुत काम आएगा। तो वो पिछले वीडियो में मैंने आपको बोला था कि उसके पीछे का जो रियल टायर है, उसमें एक बहुत ज़ोरों से आवाज़ आती है जब उसमें ट्रॉली लगी होती है, और ट्रॉली में जब लोड बड़ा होता है ना, जब लोड में चलता है ट्रैक्टर, तो पीछे के टायर से बहुत ज़ोरों से आवाज़ होती है। तो मेरा ये वीडियो बनाने का दोस्तों एक ही मकसद है कि कई बार क्या होता है, वजह बिल्कुल छोटी होती है और हमारे किसान भाइयों को बहुत बड़ी लागत का सामना करना पड़ता है, क्योंकि गलत डिसीजन, कई बार उसका क्राउन या गियर बॉक्स काफ़ी कुछ खुल जाता है, फिर भी समस्या का पता नहीं चलता है। प्रॉब्लम तो सॉल्व हो जाता है, लेकिन फालतू में हमारे किसान भाई को लागत लग जाती है। तो इसमें बहुत ही छोटी वजह है जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखाने वाला हूँ। तो ऐसे वीडियो के लिए दोस्तों एक लाइक तो बनता ही है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी लाइक करें, और हो सके इतना हमारे और किसान भाइयों में भी शेयर करें, ताकि वो भी, अगर आपके ट्रैक्टर में या उनके ट्रैक्टर में कोई ऐसा प्रॉब्लम आता है तो इस तरह से बड़ी लागत से बच सकते हैं ये हमारे वीडियो के माध्यम से। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों, और ऐसे भी आपका बहुत प्यार मिलता है हमें, और आपने अभी तक हमारी चैनल का विजिट नहीं किया तो ज़रूर करें। हमने चैनल पे बहुत अच्छे अच्छे वीडियो डाले हैं, हर एक टॉपिक के तकरीबन मैंने वीडियो डाले हैं। तो आप वो सभी वीडियो देखें और बड़ी लागत से आप बच सकते हैं हमारे वीडियो देखने के बाद, और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा दोस्तों। और मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप इस तरह से आपका प्यार हमारी चैनल पे बनाए रखेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो शेयर करेंगे, लाइक करेंगे। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ कि आखिर ये ट्रैक्टर में ऐसी वजह क्या है जिसकी वजह से ये ट्रैक्टर जब लोड में चलता है तो उसमें खट से बहुत ज़ोरों से आवाज़ आती है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे। मैं क्या करता हूँ दोस्तों, थोड़ा कैमरा नज़दीक ले लूँ ताकि आपको दिखाने में आसानी हो और आप समझ सको कि क्या इतनी छोटी वजह भी होती है। हाँ दोस्तों, अभी आप खुद देख लेना। तो मैं थोड़ा कैमरा नज़दीक ले लूँ। हाँ तो दोस्तों, ये ट्रैक्टर में जो बहुत ज़ोरों से आवाज़ आता है ना, उसका जो मेन रीज़न है, वजह बिल्कुल छोटी है, लेकिन ये आपको बहुत ही काम आने वाली चीज़ है जो मैंने ये वीडियो में दिखाया है। तो आप यहाँ पे गौर से देखोगे दोस्तों, तो इसका ये जितना भी व्हील का नट है ना, वो लूज़ है, और ये पूरा जंग देख सकते हैं यहाँ पे निकला हुआ है। मैं करीब से दिखाने की कोशिश करूँगा। आप देख सकते हैं ये सभी नट, देख सकते हैं ये वाला, सभी के सभी नट इसके देख सकते हैं काफ़ी लूज़ है, और ये कटा हुआ हिस्सा भी देख सकते हैं ना, क्योंकि ये पूरा ऐसे हिल जाता है, और इसी वजह से ये नट इसका जितना भी है ना वो लूज़ है। बस केवल इतनी छोटी वजह के लिए उसमें बहुत ज़ोरों से आवाज़ आता है, क्योंकि ये लूज़ रहेगा। जब ट्रैक्टर लोड में चलेगा ना, पूरा लोड पहिए पे आता है, तो उसमें बहुत ज़ोरों से एक आवाज़ बनती है यहाँ पे। जो रगर होता है ना, लूज़ होने की वजह से उसमें खट से आवाज़ आती है। तो कितना लूज़ है मैं दिखाता हूँ। रेहान, इसको टाइट करो। तो देख सकते हैं दोस्तों ये कितना लूज़ है, देख सकते हैं आप, ये बिल्कुल ढीला है ना। इस वजह से ये ट्रैक्टर जब लोड में चलता है, ट्रॉली में कोई लोड होता है ना, तब आवाज़ आती है। ऐसे खाली चलेगा तो इतना आवाज़ नहीं होता है, लेकिन लोड में देख सकते हैं सारी नटें लूज़ है। देख सकते हैं आप, कम से कम दो दो चूड़ी तक का लूज़ है इसमें। तो बस आपने देखा कि इतनी छोटी वजह, और हमारे किसान भाई परेशान कि आखिर ये हमारे ट्रैक्टर में किस चीज़ से आवाज़ आ रहा है। तो मेन चीज़ यही होती है। तो आपको आपके ट्रैक्टर का रख रखाव का खुद ध्यान रखना चाहिए। इसको हफ्ते में, 15 दिन में, ट्रैक्टर के जितने भी जोर है ना, उसको हमें इस तरह से कस लेना चाहिए। ये टाइट है, बाकी सब लूज़ है, ये भी लूज़ है। देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी ढीला नट है ये भी। तो ये सब चीज़ों का किसान भाइयों आपको खुद ध्यान रखना होता है। और कई बार क्या होता है, वजह इतनी छोटी है, जैसा आपने देखा ये नट लूज था, बस केवल उसी की वजह से ये ट्रैक्टर में आवाज़ आ रही थी। कई बार क्या हो जाता है, फिर लागत बहुत बड़ी हो जाती है ना। तो देखा दोस्तों, तो चलो, मेरे को केवल आपको यही दिखाना था ये वीडियो के माध्यम से कि वजह इतनी छोटी होती है और हमारे किसान भाई डर जाते हैं कि आखिर हमारे ट्रैक्टर में ऐसा क्या प्रॉब्लम हुआ है।
तो मैं उम्मीद करूँगा दोस्तों कि आपको ये मेरा छोटा-सा वीडियो पसंद आएगा। और हाँ दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे किसान भाइयों में शेयर करें। और आपने इसका आगे वाला वीडियो नहीं देखा, इसका ये जो पूरा लीकेजिंग था, ये पुश रोड का, हमने उसको कैसे ठीक किया, कहाँ से लीकेजिंग था, उसका भी मैंने वीडियो डाला है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ से देख सकते हो। तो चलो दोस्तों, हम जल्दी मिलेंगे ऐसे ही कोई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।